बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुआ जाब में है, जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत पर दुरूद शरीफ ना पढ़ लिया जाए, सल्लु अल हबीब। खाने के बाद उंगलियां चाटना भी सुन्नत मुबारक है। राशिद अतारी नूरी दवा खाने की तरफ से आज मैं अपनी प्यारी बहनों के लिए एक ऐसा तेल लेकर आया हूं कि इंशाल्लाह इससे उनके बाल लंबे होंगे और खूब लंबे होंगे इंशाल्लाह। बाल झड़ेंगे भी इंशाल्लाह नहीं। तो बहुत ही आसान है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अर्ज यही है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ना सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली सबसे पहले आपको मिल सके। तो करना आपने क्या है, आपने ना एक तेल लेना है। तेल का नाम है कुलंजी का तेल, बहुत ही महंगा है। कुलंजी का तेल लेना है आपने। कुलंजी का तेल लेके ना आपने और एक आपने चीज लेनी है बाल जड़। काफी नुस्खे हैं इसके, तो बेशुमार नुस्खे हैं। आपने से दो चीजें लेनी सिर्फ आपने, कुलंजी का तेल ले लें आप और ले लें बाल जड़ ले लें। इसमें दो चीजें और ऐड कर सकते हैं आप। बल्कि कैसे करें, आप कुलंजी का तेल ले लें 100 ग्राम। 100 ग्राम तेल लेके कुलंजी का, उसमें 1 तोला आंवला, 1 तोला बाल जड़, 1 तोला रेठे। ये 3 चीजें काफी हैं, बहुत ही अच्छी चीजें हैं। बाल स्याह भी करेंगी, लंबे भी करेंगी और खुश्की भी खत्म होगी। इसके साथ बाल जलेंगी भी नहीं। बहुत आसान है यार। कुलंजी का तेल बालों के लिए बहुत अच्छी चीज है। और बाल जड़, आंवला और रेठे और भी काफी चीजें हैं। ये बहुत अच्छी चीजें हैं। बाल झड़ते नहीं, बाल काले होते हैं, बाल नहीं उगते हैं, बाल लंबे होते हैं, बाल स्याह होते हैं। तो ये सब को ना आप उसमें डाल के तेल में 10 या 15 मिनट, 10 मिनट 5 मिनट बने हैं, उसको नहीं पका लें, जोश देने। जब देखें ना कि हर चीज जल गई है, उसमें सब जज़ब हो गया है उसका असर, उसको छान लें, किसी बोतल में महफूज कर लें। तो ये इस्तेमाल करें तेल। इसमें दूसरी पढ़ के फूक मार लें, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर सूरह फातिहा पढ़ें, बद्दुहा पढ़ लें, सूरत अलम नशरह पढ़ लें। तो इंशाल्लाह इसकी बरकत से आपके बाल लंबे भी होंगे और बाल जनेगी भी नहीं, दोबारा भी उगेंगे। अल्लाह ताला हम सबको दोनों जहानों की भलाइयाँ अता करे, तमाम जिस्मानी रूहानी बीमारियों से महफूज रखे। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।